अस्सलाम वालेकुम। आज हमने बनाया जनाब एक प्लेटर में जनाब गाजर और बादाम काबली पुलाव का। नीचे चावल है, चिकन टिक्का है, मटन कबाब है, मटन कीमा है, मटन टिक्का है और कीमे वाली टिक्की है। ये जनाब हमने बनाया अपने खसूसी मेहमान के लिए, जिसको हम देने जा रहे हैं। इसके बाद उसका रिव्यू दिखाएंगे कि वो खा के क्या कहता है। शुक्रिया, थैंक यू।